तो दोस्तों थंबनेल देख के समझ गया होगा मैं आज क्या करने वाला हूँ। इसका मतलब है दोस्तों ये नहीं गिरेगा, ये कान में एकदम फिट है। हाय फ्रेंड, वेलकम टू एपल फैशन और मैं हूँ आपका होस्ट उमर फरूक। दोस्तों आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ ये एप्पल का आईबड्स। इसका कीमत है 13,500, लेकिन मैं आज लाऊंगा इसी का डुप्लीकेट कॉपी सेम। तो दोस्तों चलिए छोटा सा एक इंट्रो देख लेते हैं। दोस्तों ये है आईबड्स का डुप्लीकेट कॉपी। ये मैं अमेजोन से ऑर्डर किया है ओनली 1000 में। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। ये है दोस्तों हमारा प्यारा सा छोटा सा बॉक्स और ये है हमारा बिल। इसका कीमत है 799। इसको रखते साइड में और इसको देखते हैं। ये है छोटा सा प्यारा सा बॉक्स और इसके नीचे है ये चार्जिंग केबल। दोस्तों चार्जिंग केबल सेम दिया है एकदम आईफोन का चार्जिंग। तो इस सबको साइड में रखते हैं और पहला इसको देखते हैं। ये है इसका आईबड्स। ये मैग्नेटिंग सिस्टम है, इसका अंदर मैग्नेट है, ऐसा डालने में अंदर चला जाता है। ये गिरता भी नहीं है। ये निकाल के ऐसा दोनों रखने में दोनों आपस में कनेक्ट हो जाता है और इसको 2 घंटा चार्जिंग करने में कम से कम 4-5 दिन चलता है। और ये 10-15 मिनट ये बॉक्स के अंदर रखने में ये भी 2 घंटे के लिए चार्जिंग हो जाता है। इसका लेफ्ट राइट भी है। तो दोस्तों इसका जो ब्रांड है ट्विस का 112 बेहतर है, लेकिन आईफोन का आईबड्स का जो साउंड है उसका बैस थोड़ा ज्यादा है और इसका बैस मतलब ठीक ठाक है। मतलब 1000 रुपया में जो कीमत है, कीमत के हिसाब से ये बराबर है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। तो दोस्तों आप भी अमेजोन से इसको ऑर्डर कर सकता है। मेरे को 800 रुपया का पड़ा है और इसका अलग अलग 450, 300, 550 का भी है। वो बटन वाला है, वो स्क्रीन टच वाला नहीं है। तो दोस्तों ये मैं 3-4 दिन से यूज कर रहा हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को। तो ये देख सकता है इसका ये मैग्नेटिंग सिस्टम है इसका ढक्कन में और जैसा ही ये डालेगा तो ये खींच लेता है अंदर और एक गिरता भी नहीं है ऐसा। तो दोस्तों इसमें कुछ डिस्क्रिप्शन लिखा है, आप देख सकता है। और ये 5.0 ब्लूटूथ सिस्टम है। तो दोस्तों ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है, मेरे को बहुत अच्छा लगा। अगर आप चाहे तो आप भी अमेजोन से या कोई ऑनलाइन दूसरा ऑनलाइन साइट से आप ऑर्डर कर सकता है या नजदीकी आपका मार्केट से भी आप ले सकते हैं। तो दोस्तों इसका साउंड क्वालिटी भी अच्छा है। तो जैसा कि ये जो ओरिजिनल कॉपी है वो आईफोन का है, वो 13,500 का आता है। और ये आपको अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और दोस्तों सभी फ्रेंड से मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, पानी बचाए और अपना आजू बाजू साफ सुथरा रखें। जय हिंद, जय भारत। ये वीडियो को लास्ट तक देखा है, थैंक यू सो मच।